हाय फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि मैं इस वीडियो में आपका एक बहुत बड़ा डाउट क्लियर करने वाला हूँ क्योंकि बहुत सारे लोगों को हो सकता है ये चीज़ पता ना हो और गलती कर रहे हो। तो ये दोनों सिरप आपको अस्ताकाइंड के नाम से ही है, ये भी अस्ताकाइंड है, ये भी अस्ताकाइंड है, लेकिन इसमें आप आगे देखें DX लिखा हुआ है और इसमें कुछ नहीं लिखा हुआ, ये प्लेन है। तो दोस्तों इन दोनों सिरप में जो डिफरेंस है वो बहुत बड़ा है। इसके कंपोजिशन में डिफरेंस है, इसमें जो दवा है उसमें डिफरेंस है, इसके एक्शन में यानी इसके काम में फ़र्क है कि दोनों का काम, एक का काम अलग है, ये अलग दवा बीमारी में काम करेगा, ये अलग बीमारी में काम करेगा। तो इन दोनों का जानना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इसलिए आप ये वीडियो अंत तक ज़रूर देखें ताकि आप कोई गलती ना करें और जिस बीमारी के लिए सिरप को बनाया गया उसी बीमारी में इस्तेमाल करें। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा अस्ताकाइंड DX के बारे में। तो दोस्तों एक चीज़ आप देख रहे होंगे कि इसमें देखिए ये लंग्स का निशान बना हुआ है, ये फेफड़े का निशान होता है, ये एक फेफड़ा एक है और ये दूसरा है यानी लंग्स, और ये सांस की नली होती है। और इसमें आप देख रहे हैं कि ये इंसान का सर बना हुआ है, पूरा फेस, चेहरा, और यहाँ पे एक येलो डॉट आपको नज़र आ रहा होगा। इससे आप कुछ समझिए। मुझे बताना ये है कि एक सिरप जो ये सिरप है, ये आमतौर से ऐसी खांसी जिसमें बलगम आ रहा हो, जिसमें सीने में बहुत ज़्यादा कंजेशन हो, जिसमें यानी कि जिसको आप गीली खांसी यानी बलगम वाली खांसी कहते हैं, उसमें ये इस्तेमाल होती है। यानी देखिए आप इस पर लिखा भी हुआ है कि फॉर प्रोडक्टिव कफ, यानी ऐसी खांसी जिसमें बलगम आ रहा हो। और इसमें आप देखिए इसमें लिखा हुआ है कि फॉर ड्राई कफ, यानी सिर्फ ओनली, यानी फॉर ड्राई कफ, यानी सिर्फ सूखी खांसी में आपको इसका इस्तेमाल करना है। सूखी खांसी में इसका फ़ायदा होगा, यानी जो खांसी गले की वजह से आ रही हो, यहाँ पे कोई कुछ रुकावट है, कोई चीज़ है, उसकी वजह से खांसी आती है, तो उस कंडीशन में ये सिरप बहुत अच्छा काम करेगा। लेकिन अगर प्रोडक्टिव कफ है, बलगम वाली खांसी है, तो ये सिरप बहुत अच्छा काम करेगा। दोस्तों ये रही जानकारी, आपका बेसिक जानकारी इन दोनों सिरप के बारे में कि इन दोनों सिरप का अलग अलग क्या काम है, ताकि आप किसी भी तरीके से कोई कन्फ्यूजन ना हो लेने में, और उसको दवा को पीने के बाद आपको जिस बीमारी के लिए आप इस्तेमाल कर रहे हैं उसी बीमारी के लिए फ़ायदेमंद हो। फ्रेंड्स, इस दवा को आप बगैर मेडिकल एडवाइस के बिल्कुल भी नहीं यूज़ कर सकते, यानी बगैर, अगर डॉक्टर आपको जब तक मशवरा नहीं दे, जब तक डॉक्टर आपको प्रिस्क्राइब नहीं करें, तब तक इस दवा को आपको यूज़ ही नहीं करना है, क्योंकि आपको वार्निंग क्लियर लिखी हुई है कि विदाउट मेडिकल एडवाइस, विदाउट मेडिकल प्रिस्क्रिप्शन आप इस दवा को नहीं यूज़ कर सकते हैं। इसको भी उसी तरीके से, इसको भी विदाउट डॉक्टर की एडवाइस के बगैर आप इस दवा को बिल्कुल भी यूज़ नहीं कर सकते हैं। इस बात का आपको ख्याल रहे, क्योंकि इन दवाओं का इस्तेमाल आमतौर से डॉक्टर के कहने के बाद ही, डॉक्टर जब लिखते हैं तभी इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो दोस्तों ये वीडियो उम्मीद करता हूँ कि आपको पसंद आया होगा। अगर आपको अस्ताकाइंड DX की अलग वीडियो देखनी है, अस्ताकाइंड की अलग वीडियो देखनी है, तो आप उन वीडियोज़ को देखें, वो भी आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगी और उसका लिंक भी आपको मिल जाएगा, जो बिल्कुल उसके हर अलग अलग सिरप के बारे में, अलग अलग एक्शन के बारे में उसमें हम बात करेंगे, जो आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा। फ्रेंड्स, इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उनको भी जानकारी हो सके। थैंक्स अ लॉट, थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।